के जहाज जरमूक का शुमाली बहीरा अरब में कामयाब इंसदाद मनशियात ऑपरेशन। ISPR के मुताबिक खुफिया मालूमात पर मबनी ऑपरेशन में PNS जरमूक ने शुमाली बहीरा अरब में 380 किलो कीमती मनशियात जब्त कर ली। जब्त शुदा मनशियात की बैन अवी मार्केट में कीमत हज़ारों डॉलर है। ISPR का कहना है कि मनशियात स्मगलिंग के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पाक बहरिया की समुद्र में मौसर निगरानी का नतीजा है। पाक बहरिया के बहरी जंगी जहाज समुद्र में मनशियात स्मगलिंग, बहरी कज़ाक और इंसानी स्मगलिंग की रोकथाम के लिए बाकायदगी से सरफराज सर अंजाम देते हैं।